ट्रेन का स्टेटस देखने के लिए एक बहुत ही अच्छा ऐप है जिसका कि नाम है वेयर इज़ माई ट्रेन। इसमें आप ट्रेन का टाइम टेबल वगैरह आसानी से देख सकते हैं। ये एक बहुत ही बढ़िया ऐप है और ये बिल्कुल सही सही बता देता है कि ट्रेन हमारी कहाँ पे खड़ी है। इसे आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। प्ले स्टोर में आपको जाके लिखना होगा वेयर इज़ माई ट्रेन। ये प्ले स्टोर में जाइए और यहाँ लिख दीजिए वेयर इज़ माई ट्रेन। ये देखिए प्ले स्टोर खुल गया। अब हम यहाँ पे वेयर माई ट्रेन देखिए आ गया। हमने इसको डाउनलोड करके रखा है इसलिए मेरा ये इंस्टॉल दिखा रहा है। हम इसको खोलते हैं। इसमें आप ट्रेन सर्च कर सकते हैं। ऊपर में आपको कहाँ से कहाँ जाना है। जैसे आपको जमुई से पटना जाना है या कहीं भी जाना है तो आप यहाँ पर उसको भर के यहाँ गाड़ी खोजे पे क्लिक करिए। आपको यहाँ दिखाया जाएगा कौन सी गाड़ी पटना के लिए कब है, कितने टाइम में है। और आपको डायरेक्ट देखना है कि हमारी ट्रेन कहाँ खड़ी है तो आप ट्रेन नंबर यहाँ पर डाल के सर्च कर सकते हैं। ट्रेन का नंबर डालिए। जैसे हमको पाटलिपुत्र एक्सप्रेस से देखना है कि कहाँ पे अभी है तो सर्च बटन पर क्लिक करिए। ये दिखा देगा ये कहाँ पे पहुँच चुकी है। और जितना भी आप यहाँ ट्रेन नंबर डालिएगा उसका 5 हिस्ट्री यहाँ नीचे दिखाया जाएगा आपको। उस पर भी क्लिक करके आप जान सकते हैं। और आप यहाँ पर ट्रेन ढूंढने पर क्लिक करिएगा तो आपको यहाँ पर पूरा हिस्ट्री दिखाया जाएगा जो जो आप सर्च कर चुके होंगे। तो आप उस पर क्लिक कर करके जान सकते हैं कि हमारी ट्रेन कहाँ पर है। तो ये बहुत ही बढ़िया ऐप है। इसको डाउनलोड करिए और यूज़ करिए। धन्यवाद।